हाय गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम एक वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम बताएंगे कि नेबुलाइज़र को कैसे यूज़ किया जाता है। जैसे अभी मॉनसून का टाइम चल रहा है, बच्चे एंड बुजुर्ग हर कोई बीमार हो रहा है और कफ में प्रॉब्लम हो रहा है, तो डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आप नेबुलाइज़र का यूज़ करो दिन में 2 बार। बट अगर हम हॉस्पिटल में जाएंगे, नेबुलाइज़र का कॉस्ट नेबुलाइजेशन का कॉस्ट 50 से 100 रुपये लेते हैं एक बार का। इससे बेटर रहेगा कि आप एक नेबुलाइज़र ख़रीद लें, मशीन अपने फैमिली के लिए, और जब चाहे तब आप उसका यूज़ कर सकेंगे। तो आज इस वीडियो में बताऊंगा इसका प्राइस क्या है और कैसे यूज़ किया जाता है इसको, ठीक है। तो एस्क्योर जो दिख रहा है आपको नेबुलाइज़र, ये इसका प्राइस है 1700 का, लेकिन मैंने इसको बार्गेनिंग करके 1000 रुपीज़ में ये ख़रीदा है। इसमें क्या क्या रहेगा, इसके इनसाइड बॉक्स के अंदर क्या क्या रहेगा एंड इसको कैसे सेटअप करते हैं, अभी इस वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। लेट्स स्टार्ट। एस्क्योर का मशीन है एंड इसके तो गाइस इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। एक पाइप है, इसके बाद 2 मास्क है, एक अडल्ट का और एक बच्चों का, ठीक है। 2 मास्क मिल जाएगा आपको। एंड ये मशीन है, मशीन को कैसे सेटअप करते हैं मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। ये मशीन है एंड ये जो पाइप है इसका एक पार्ट मशीन के पास लगेगा ऐसा, ठीक है। आप अच्छे से फिट कर लेना, ठीक है। मशीन के पास लग गया। उसके बाद एक हिस्सा मैं आपको बताऊंगा कैसे लगेगा। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे इसका माप का है, तो हम लोग यहाँ पे फिट कर देंगे इसको, ओके। सो ये इसकी फिटिंग हो गई, ओके। एंड अब गाइस एक आपको ऐसा मिलेगा जो भी है, ठीक है। आप इसको कैसे यूज़ करेंगे, ये जो दिख रहा है आपको सीधा सिंपल अंदर डाल देना, ठीक है। अंदर डालने के बाद आप इसको बंद कर सकते हैं और ये उसके ऊपर लगेगा, ठीक है। ये अभी कैसे काम कर सकता है, यहाँ पे आप 1 2 3 रेंज दिया है, जैसे आप 1 2 खोलना चाहिए उसके हिसाब से आप लोग ओपन करके खोल सकते हैं या बंद कर सकते हैं, ठीक है। मैं प्रेफर करूँगा कि इसको तीनों जो है पूरा ओपन होना चाहिए, ठीक है। एक ये हो गया। अभी ये वाला जो पार्ट है आप मास्क में यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर आपको बच्चों में नेबुलाइजेशन करना है तो बच्चे का यूज़ करना है, ठीक है। अडल्ट का यूज़ करना है। यहाँ से सीधा सिंपल दिया हुआ है, ठीक है। अभी इम्पॉर्टेंट होता है कि इसमें मेडिसिन कैसे डाला जाए। तो आप सिंपल ये ऊपर वाला पार्ट है इसको आप निकालेंगे, ठीक है। मेरे पास 2 एम्पूल है, डॉक्टर आपको बताएंगे कौन कौन सा एम्पूल यूज़ करना है। तो सिंपल इसको तोड़ के आपको सिंपल ये ऐसा मेडिसिन यहाँ पे डालना है, ठीक है। 2 रहेगा, दोनों एक सिंगल रहेगा, सिंगल जैसा रहेगा वो आप यहाँ पे डाल के उसके बाद सीधा ऐसा बंद करेंगे। आप सीधा ऐसा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो भी रहेगा। अब ये सीधा मैं लाइव आपको दिखाऊंगा चला के। तो स्विच ऑन करेंगे, यहाँ पे पीछे एक बटन रहता है ऑन ऑफ का, ठीक है। तो यहाँ पे से करेंगे तो ये देखो साउंड आ रहा है, मशीन स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ से भाप आना स्टार्ट होगा, आपको ऐसा करके यूज़ करना, ठीक है। जैसे एक पार्ट आपको यहाँ पे मिलेगा, जैसे कोई छोटा बच्चा है जो उस पर हम मास्क नहीं लगा सकते, फिट नहीं हो रहा जिसके पे, तो हम ऐसा यूज़ करके उसके मुंह पे या फिर नाक के पास ऐसा हम लोग कर सकते हैं, जैसे ऐसा तो आप ऐसा यूज़ कर सकते हैं इसका भी। सो गाइज, आपको कोई डाउट रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आपको लाइक कीजिए एंड आप न्यू हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।